अब मैं मंच पर आमंत्रित करना चाहूंगी डॉक्टर रीना सिंह कनुप्रिया को कि कृपया करके आए और अपनी कविता का कविता सुनाएं। क्योंकि कलर्स ऑफ रिफ्यूज है और आशय के विभिन्न रंगों पर हम यहाँ काव्य प्रस्तुतियाँ सुन रहे हैं। मेरी भी जो प्रस्तुति है ये कविता आश्रय के ही किसी एक रंग के ऊपर आधारित है। जब हम अपनी एक जगह को छोड़कर दूसरी जगह चले जाते हैं तो एक कोई शख्स किस तरह से याद कर रहा है। बर्फ के नीचे मेरी कविता का शीर्षक। हालांकि ये सच है कि भूख से बिलखते शिशुओं को अपनी छाती से चिपकाए अपनी छीन चुकी बेटियों का शोक मनाती इन बेवा औरतों की कराहों के बीच। ये सब दर्शीरिया में जिस तरह से हमने त्रास्ती देखी है उसी के ऊपर उसी को यहाँ पर याद किया गया है। हालांकि सच है कि भूख से बिलखते शिशुओं को अपनी सूखी छाती से चिपकाए अपनी छीन चुकी बेटियों का शोक मनाती इन बेवा औरतों की कराहों के बीच नदी के उस किनारे और जंगल की उस पगडंडी पर उन दो जोड़ी कदमों की बेखौफ सपने लिए दिल की जमीन पर उतरती उन तितलियों के शोक रंगों की नदी के उस किनारे और जंगल की उस पगडंडी पर उन दो जोड़ी कदमों के बेखौफ सपने लिए दिल की जमीन पर उतरती उन तितलियों के शोक रंगों की फूलों से लदे पेड़ों के बीच से गुजरते उस महकते रहगुजर की बात करना बेमानी सा लगता है लेकिन ये सच है। लेकिन एक सच यह भी है कि बरसों पहले जिस तरुण मौसम को बिलखता छोड़ आया था शाख पर वो आज भी अटका है गुमसुम चेतना शून्य उसी प्राण पर मैं वहां से गुजर तो आया हूँ पर वो घड़ी अटकी है उसी राह पर आज भी बहुत बर्फ गिरी है उस पर बर्फ के नीचे कभी ढलते नहीं फूलों के रंग वैसे ही मिलते हैं बरसों बाद भी आंधियों में पछाड़ खाए पेड़ों के शरीर ही जमी दोज होते हैं उनकी शाखाओं से छूटे सूखे पत्ते और फूल हो जाते हैं दरबदर आंधियां उन्हें फेंक देती हैं सरहदों के पार किसी नई मिट्टी में जीवन की जंग लड़ते इस नई मिट्टी में कुछ नए पौधे उगते फलते हैं फूलते हैं नव पल्लवों के बीच खिलते फूलों में मिलते हैं पराई मिट्टी को अपना कर लेने की जद्दोजहद की पीड़ाओं से उपजते नई मिट्टी और धूप की गहराई में अपने आदि रूप से जुदा कुछ नए से रंगों वाले नव पल्लवों के बीच खिलते फूलों में मिलते हैं पराई मिट्टी को अपना कर लेने की जद्दोजहद की पीड़ाओं से उपजते नई मिट्टी और धूप की गर्माई में अपने आदि रूप से जुदा कुछ नए से रंगों वाले फूल जिनमें कभी कभी अपने खोई विरासत के सुर्ख शोक रंगों की झलक भी मिलती है पर गले में अटकी वो एक सिसकी कभी नहीं करते
पर गली में अटकी वो एक सिसकी कली नहीं गलती, उस तरुण मौसम पर जमी बर्फ को पिघला दे जो वो धूप नहीं खेलती।